बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अनार और आप देख रहे हैं बिस्मिल्लाह टोल यूट्यूब चैनल। आपके पास भी 150 सीसी लोडर रिश्का और लोडर रिश्के के बैक व्हील में से टक टक की या आवाज़ आ रही हो या चलती हुई गाड़ी का व्हील आगे पीछे हो रहा हो, तो आप अपनी गाड़ी का ये फॉल्ट कैसे दूर कर सकते हैं। तो जी दोस्तों, कंप्लीट डिटेल आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। तो जी दोस्तों, ये फॉल्ट दूर करने के लिए आपको बैक व्हील वाली हब खोलनी पड़ेगी। आप खोलने से पहले तो जी दोस्तों, आपने एक्सल खोल लेना है। 13 नंबर की टी हैंडल की मदद से आपने एक्सल वाले सारे बोल्ट खोल लेने हैं। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो एक्सल है वो खुल चुका है। आपने एक्सल को बाहर निकाल लेना है। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं जो एक्सल है वो बाहर आ चुका है। तो उसके बाद आपने हब के अंदर जो प्ले है, जो आवाज़ आ रही है वो किस फॉल्ट की वजह से आ रही है, तो उसके बारे में आपको बताएंगे। तो जी दोस्तों, आप देख सकते हैं इस व्हील के अंदर बहुत ही ज़्यादा प्ले है और जो चेक नट है वो बिल्कुल टाइट है। तो उसके बाद जो हब है वो फिर भी अंदर बाहर उसकी बहुत ही ज़्यादा प्ले है। तो आप देख सकते हैं तो इस प्ले को आपने कैसे ख़त्म करना है। तो जी दोस्तों, आपने चेक नट खोलना है। चेक नट खोलने से पहले जो इसके लाग है, आपने वो लाग सीधे कर लेने हैं। लाग सीधे करने के बाद तो दोस्तों, अपने पेचकस और हथौड़ी की मदद से जो उसका चेक नट है आपने उसको खोल लेना है। तो आप देख सकते हैं जो चेक नट है वो खुल चुका है और उसके बाद आपने जो इसकी लाग पत्ती है प्लास्टिक की मदद से आपने उसको बाहर निकाल लेना है। लाग पत्ती को बाहर निकालने के बाद आपने व्हील को बाहर निकालना है। जो आपके अंदर जो फॉल्ट है, जो लचक है, जिसकी वजह से आवाज़ आ रही थी, आपने उसको कैसे ख़त्म करना है, आपको उसकी भी डिटेल देंगे। तो ये सब देख सकते हैं जो बैरिंग है वो बिल्कुल ठीक है। बैरिंग ठीक होने के बावजूद भी आपके अंदर बहुत ही ज़्यादा प्ले है और इस प्ले को आपने कैसे ख़त्म करना है। तो आप देख सकते हैं बैरिंग के ऊपर वाली साइड पे एक अदद लाक है। तो जैसे जो लाक है आपने पेचकस की मदद से उसको बाहर निकाल लेना है, क्योंकि जो प्ले इसके अंदर थे, जो लचक थी जी दोस्तों, वो लाक की वजह से हो रही थी। तो लाक की वजह से कैसे प्ले और लचक थे व्हील के अंदर, क्यों आवाज़ आ रही थी लाक की वजह से, तो उसके बारे में जी दोस्तों आपको बताएंगे। तो आप देख सकते हैं जो बैरिंग है वो बिल्कुल ठीक है, जो उसकी गोलियाँ हैं बैरिंग की वो भी ठीक है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं जो बैरिंग के ऊपर वाली साइड पे आपको एक झरी नज़र आ रही होगी जिसके अंदर लाक फिट होता है। जो बैरिंग का लॉक है जी दोस्तों, जो बैरिंग को रोक के रखते हैं बैरिंग बाहर ना आए, वो नरम हो जाता है। नरम होने की वजह से लॉक जल्दी से बाहर आ जाता है, जिसकी वजह से प्ले पैदा हो जाती है। तो जी दोस्तों, अपने प्ले को कैसे ख़त्म करना है, आपने एक तो लॉक जो है वो अच्छा ले लेना है। आपने लॉक जी दोस्तों वो लेना है जो हब के बाहरली साइड पे किनारे के ऊपर पूरा है। पुराने का ये मतलब होगा। तो जी दोस्तों, जो लॉक है वो बिल्कुल टाइट होगा और जो जरी इसके अंदर बिल्कुल अच्छे से फिक्स होगा। तो आप देख सकते हैं जो लॉक है वो जरी के अंदर फिक्स हो चुका है, जो इसकी जिसकी वजह से गाड़ी की व्हील के अंदर प्ले पैदा हो जाती है और वो आवाज़ करना शुरू कर देता है। लॉक को जरी के अंदर फिट करने के बाद आपने बैरिंग को घुमा के चेक कर लेना है और बैरिंग आगे पीछे हिला के चेक कर लेना है कि इसके अंदर प्ले तो नहीं है। तो ये दोस्तों, आप देख सकते हैं इसके अंदर बिल्कुल प्ले ख़त्म हो चुकी है, ऊपर नीचे वाली भी और आगे पीछे वाली भी। तो आपने गाड़ी के अंदर व्हील को कैसे फिट करना है और जो उसकी एडजस्टमेंट है आपने वो कैसे करनी है, उसके बारे में जी दोस्तों आपको बताएंगे। व्हील फिट करने से पहले आपने जो लाइजर है वो अच्छे से साफ़ कर लेना। जो उसके ऊपर कार्बन लगा हुआ है कार्बन को साफ़ कर लेना। कार्बन साफ़ करने का ये फ़ायदा होगा, जो ब्रेक की लाइजर है, जो ग्रिप है, वो अच्छे से काम करेगी। तो इस लाइजर को साफ़ करके आपने ऊपर से कपड़े के साथ भी साफ़ कर लेना। कपड़े के साथ जी दोस्तों आपने साफ़ करने के बाद जो लाइजर हब है उसके ऊपर आपने फ़िट कर देना। जो हब है वो जी दोस्तों आप देख सकते हैं जो फिट हो चुकी है। फिट करने के बाद आपने इसकी लाक पत्ती लगानी है और लाक पत्ती लगाने के बाद आपने इसका जो नट है वो अच्छे से टाइट कर देना है। तो जी दोस्तों, आपकी गाड़ी के व्हील के अंदर से या हिस्से के अंदर से आवाज़ आनी शुरू हो जाए या आपको महसूस हो रही है आवाज़ आ रही है, तो आपने अपनी गाड़ी को अपने नज़दीकी मिस्त्री से चेक करवा लेनी है, क्योंकि आपकी गाड़ी का कोई बड़ा नुकसान होने से बच सकता है। तो जी दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आई हो मेरी वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा, मेरे आने वाली हर नई वीडियो पहुँच सके। तो जी दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।